हम्म, बता बता जल्दी कैसा लग रहा है। बहुत बढ़िया, मस्त बना है। बहुत बढ़िया। आप सभी बना के खाइए, बहुत ही अच्छा, बहुत टेस्टी बनाइए, मन खुश हो गया। हे गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब। तो देखिए मैं आज जा रही हूँ बनाने आंवला का च्यवनप्राश, जो कि मेरी भाभी बताई थी। तो चलिए देखते हैं कैसे बन। तो 100 ग्राम सौंफ और 100 ग्राम जीरा मैं रात में ही भिगो के रख दी थी, जो कि सुबह अच्छे से फूल गया है। और 100 ग्राम आदि, तो मैं ये तीनों को साफ़ कर लेती हूँ। तो देखिए मैं आदि भी साफ़ कर ली हूँ, और जो सौंफ है उसको छान ली हूँ, और जीरा है तो उसको भी छान लेती हूँ। और देखिए तीनों को एक साथ ग्राइंड कर देती हूँ। तो देखिए तीनों चीज़ को अच्छे से मैं ग्राइंड कर ली हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे आंवला पहले से ही उबलने के लिए रख दी थी। आंवला जो था 1.5 kg था, तो इसको अच्छे से उबाल ली हूँ। तब इसको मैश कर लेती हूँ, और मैश करने के बाद इसके सारे जो बीज हैं वो निकल जाएंगे अच्छे से। तो देखिए पहले उसको हम मैशर ले लिए हैं, और उसको अच्छे से मैश कर रहे हैं। तो देखिए इसको एक साइड रख देती हूँ, और यहाँ पे देखिए साइड में सारे बीज निकाल के रख दी हूँ। तो उसको एक साइड रखने के बाद मैं पहले मूंगफली भून लेती हूँ। तो देखिए मैं मूंगफली भून रही हूँ। तो देखिए मूंगफली भून गया है, तो मैं इसको अच्छे से दरदरा कूट लेती हूँ। और उसमें जो भी डालना है, देखिए यहाँ पे नारियल है, सूखा नारियल, और छोहाड़ा है, काजू है, फिर से किशमिश भी है। जो सूखा नारियल है उसको मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी, ताकि देखने में भी अच्छा लगे। तो सारा सामान रेडी करने के बाद मैं कढ़ाई चढ़ा दी। कढ़ाई चढ़ाने के बाद उसमें तेल डाल दूँगी। तो देखिए थोड़ा तेल की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए, तभी टेस्टी बनेगा। तो तेल डालने के बाद जब तेल गर्म हो गया अच्छे से, तो उसमें मैं डालूँगी जीरा। तो जो मैं पहले से ही जीरा, सौंफ और आदि पीस के रखी थी, उसमें मैं डालूँगी 5-6 चम्मच हल्दी। हल्दी की मात्रा भी थोड़ी ज़्यादा रहनी चाहिए। तो अब तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो मैं उसमें जो पहले से पीस के रखी थी उसको डाल दूँगी भुनने के लिए। तो डालने के बाद इसको अच्छे से मिला दूँगी, और बराबर से चलना चाहिए, ताकि ये नीचे से जले नहीं, और बराबर मात्रा में अच्छे से भुन जाए। तो देखिए मैं इसको अच्छे से चला रही हूँ। देखिए मसाला भुन चुका है, थोड़ा बहुत बाकी है। तो इसको थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, ताकि कच्चापन ना रहे और मसाला अच्छे से भुन जाए। तो देखिए ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं जो मैश करके रखी थी आंवला, उसको डालूँगी। These brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love into peace and gloves. Now you gotta do it right now. तो ये सारा आंवला डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लूँगी, ताकि ये मसाला और आंवला दोनों एक दूसरे में अच्छे से मिल जाए। तो मिलने के बाद देखिए मीठा मैं ले ली हूँ। जितना आंवला रहता है उसका 1.5 गुना मीठा रहना चाहिए, तभी जाके ये टेस्टी बनेगा। तो ये अच्छे से मिल चुका है, तो अब मैं डाल देती हूँ इसमें मीठा, और मीठा डाल के इसको अच्छे से फिर से मिलाना है। तो जब तक मीठा मिल रहा है तब तक सारे ड्राई फ्रूट मैं इकट्ठा कर लेती हूँ। तो देखिए एक बड़ा सा बर्तन ले ली हूँ, और उसमें जो भी सारे ड्राई फ्रूट थे उसको एक ही जगह में रख दी हूँ। तो देखिए यहाँ पे मीठा अच्छे से मिल चुका है, और साइड साइड से थोड़ा बहुत छोड़ने भी लगा है। तो साइड से जब तेल छोड़ने लगा, तो उसमें मैं डालूँगी 100-150 ग्राम तक घी। घी है जो जम गया है ठंडी की वजह से, तो थोड़ा निकालने में परेशानी हो रही है। तो घी को निकालने के लिए मैं पहले उसको हल्का डब्बों को थोड़ा गर्म की, ताकि साइड से छोड़ दे घी, नहीं तो पूरा टाइटली जम गया था तो निकल नहीं रहा था। तो देखिए अब ये अच्छे से निकल रहा है।
तो इसमें 150-200 ग्राम तक घी डलाएगा। तो देखिए घी डाल के इसको अच्छे से चला लूँगी। और जो ड्राई फ्रूट है देखिए उसको मिक्स कर लेती हूँ। तो मिक्स करने के बाद इसको थोड़ा थोड़ा करके उसमें डालूँगी और डाल के इसको पहले चला दूँगी ताकि ऊपर नीचे होकर अच्छे से मिल जाए। और उसके बाद बाकी का जितना है उसको भी डाल दूँगी। तो ये अच्छे से मिलने के बाद आंवला का च्यवनप्राश तैयार है। तो आप सब भी ऐसे ही बनाइए और कमेंट करके बताइए कि कैसा बना है। बता जल्दी कैसा लग रहा है। बहुत बढ़िया, मस्त बना है। गया खा बहुत बढ़िया। आप सभी बना के खाइए, बहुत ही अच्छा है, बहुत टेस्टी बनाइए, मन खुश हो गया। तो आज की मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए ताकि मैं ऐसे ही डेली व्लॉग लाती रहूँ। तो मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।